بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایکسرسائز 4.3 کوشچن نمبر 16. اچھا کوشچن نمبر 16 میں ہے, اے ملک مین کین سیل 560 لیٹر آف ملک ایٹ روپیز 12.50 پر لیٹر. ٹھیک ہے, مطلب کہ ایک ملک مین ہے جو کہ 560 لیٹر ملک جو ہے وہ بیچتا ہے 12.50 روپے پر لیٹر میں, یعنی کہ ہر ایک لیٹر جو ہے رہتا ہے. تو اس نے بتایا وہ کہ 12.5 روپیز پر لیٹر وہ بیچتا ہے 560 لیٹر, ٹھیک ہے, ملک جو ہے. تو مطلب کہ 560 لیٹر جو ہے وہ ملک ہے, ٹوٹل ملک جتنا ہے وہ کتنا ہے, 560 لیٹر, 560 لیٹر. اور ساتھ میں وہ کتنے روپے پر لیٹر بیچتا ہے, 12.50 لیٹر, 12.50 روپیز پر لیٹر. صحیح, مطلب کہ اتنے ٹوٹل لیٹرز ہیں ملک کے جو کہ وہ پر لیٹر 12.50 روپیز میں بیچتا ہے. ٹھیک ہے, اور ساتھ میں دوسری اس نے بتایا ہوا ہے کہ 700 لیٹر جو ہیں, اینڈ 700 لیٹر آف ملک ایٹ روپیز 12 پر لیٹر. مطلب کہ دوسرا اس نے جو کیس بتایا ہوا ہے کہ 700 ٹوٹل لیٹرز ہیں ملک کے, اور یہ 700 لیٹر کس ریٹ سے بیچتا ہے, 12 روپیز پر لیٹر. ٹھیک ہے, 12 روپیز پر لیٹر کے حساب سے بیچتا ہے. تو ہم نے فائنڈ کیا کرنا ہے, فائنڈ دا نمبر آف لیٹر آف ملک دیٹ دا ملک مین کین سیل ایٹ روپیز 12.25 پر لیٹر. تو وہ کہہ رہے کہ یہ ٹوٹل تو 560 ہے, ٹھیک ہے, اس وہ علیحدہ علیحدہ ریٹ بتایا ہے, 560 کا 12.50 پر لیٹر ریٹ بتایا, اور 700 لیٹر کا اس نے ریٹ بتایا 12 پر لیٹر. ٹھیک ہے, تو اس نے ہم سے پوچھا یہ ہے کہ ہم نے فائنڈ یہ کرنا ہے کہ کتنے لیٹر, ہاؤ مچ لیٹر. ٹھیک ہے, یہ لیٹر میں آ جائے گا. صحیح, اس کے بعد میں لیٹر کی ہیڈنگ دے دیتا ہوں. ٹھیک ہے, یہ لیٹرز ہیں اور یہ پرائس ہے پر لیٹر, پرائس پر لیٹر, پرائس پر لیٹر. صحیح, اچھا اب ہم نے لیٹرز فائنڈ کرنے, جبکہ پرائس پر لیٹر ہمیں کیا دی ہوئی ہے, 12.25 پر لیٹر, پر لیٹر روپیز. مطلب کہ ایک کیس تو ہمیں دیا ہوا تھا 560 لیٹر جو ہیں ٹوٹل ملک ہے. ٹھیک ہے, تو اتنا وہ ملک جو ہے وہ 12.50 پر لیٹر بیچتا ہے. ٹھیک ہے, کے حساب سے بیچتا ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے دوسرا کیس بتایا ہوا ہے, 700 لیٹر ملک ہے. ٹھیک ہے, اور وہ 12 روپیز پر لیٹر کے حساب سے بیچتا ہے. تو ہمیں کہا گیا کہ اگر وہ 12.25 پر لیٹر کے حساب سے بیچے تو کتنا بیچ سکتا ہے, کتنے لیٹر بیچے گا. ٹھیک ہے, تو ہم یہ فائنڈ کیسے کریں گے. سب سے اچھا اس کے ساتھ ہی اس نے یہ بھی بتایا ہوا ہے, ایزیومنگ دا گراف آف سیل پرائز اینڈ دا ملک سولڈ ٹو بی اسٹریٹ لائن. مطلب کہ جو ان دونوں پوائنٹس, یہ بنتا ہے کہ 5 لیٹر اور پرائز سولڈ, نمبر آف لیٹر اینڈ پرائز سولڈ, اس کے ریلیٹڈ ہر ایک کا جو ریلیٹڈ جو ہے اس سے ایک پوائنٹ بنتا ہے. ٹھیک ہے, کہ اگر میں گراف ڈرا کروں نا, لیٹس سپوز یہ ہے, ٹھیک ہے, یہ پرائس آ جائے, ٹھیک ہے, پرائس پر لیٹر, اور اسی طرح سے پھر یہ ٹوٹل نمبر آف لیٹر آ جائے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر میں اگر گراف ڈرا کروں, لیٹس سپوز یہ ایک پوائنٹ بنتا ہے, تو یہ پوائنٹ کیسے بنے گا, کس کس چیز کو میں دیکھوں گا, اس کے بھی دو کوارڈینیٹس ہوں گے, ایک پرائس پر لیٹر کے میں دیکھوں گا, ٹھیک ہے, اس کو ورٹیکلی دیکھوں گا, اور نمبر آف لیٹر جو ہے اس کو ہوریزونٹلی دیکھوں گا. مطلب کہ ایکس ایکسس پہ لیٹر میں لے آؤں نمبر آف لیٹر جو کہ 560 ہے. ٹھیک ہے, تو اور پرائس پر لیٹر جو ہے وہ ورٹیکل ایکسس پہ میں لے آیا ہوں. ٹھیک ہے, تو ان دونوں کو ایک, ان دونوں کو کوارڈینیٹس بنا دیتے ہیں اس پوائنٹ کا. لیٹس سپوز یہ جو ہے 560, 12.50. صحیح, تو یہ ایک پوائنٹ بن جاتا ہے اس طرح سے. اور اسی طرح سے ایک اور, یہ دوسرا, یہ تو پہلا کیس تھا نا, اور دوسرا کیس بھی علیحدہ سے ایک پوائنٹ بنتا ہے. ٹھیک ہے, 700 لیٹر کو میں دیکھوں گا ٹوٹل نمبر آف لیٹر میں, اور ریٹ میں دیکھوں گا اس میں. ٹھیک ہے, تو یہ تقریباً یہاں کر کے اس طرح سے بن جائے گا. کوئی بھی ایک پوائنٹ لے لیتے ہیں, ازیوم کر رہے ہیں. ٹھیک ہے,
तो फिर इन दोनों को ज्वाइन करने से, वो कहते हैं कि इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने से एक स्ट्रेट लाइन बनती है। सही, इसके पहले मैं कोऑर्डिनेट्स देखता हूँ, जिसके कोऑर्डिनेट्स के बनते हैं 700,12। ठीक है, 700 लीटर्स हैं जिसको मैंने हॉरिजॉन्टली देखा, और 12 जो है वो वर्टिकली मैं देखूंगा, क्योंकि वो है प्राइस पर लीटर, जो कि थोड़ा नीचे आएगा क्योंकि 12.50 है ये, तो ये थोड़ा नीचे आएगा। तो ये मैंने वैसे अज्यूम आपको बताने के लिए कि उसने कहा गया है कि अज्यूम द ग्राफ ऑफ द सेल प्राइस एंड द मिल्क सोल्ड टू बी स्ट्रेट लाइन, कि इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने से एक स्ट्रेट लाइन बनती है। ठीक है, तो हमें कहा गया है कि आपने ये फाइंड करना, नंबर ऑफ लीटर्स ये फाइंड करने हैं। सही है, तो इसके लिए हम एक इक्वेशन बना लेते हैं, सही, जिसमें बाकी चीजें गिवन हो तो हम इसको फाइंड कर लें, नंबर ऑफ लीटर्स को फाइंड कर लें। तो उससे पहले हम स्लोप फाइंड करेंगे इस लाइन की, क्योंकि उसने कहा हुआ है कि ये एक क्या है, एक स्ट्रेट लाइन बनती है। स्ट्रेट लाइन की इक्वेशन के लिए हमें स्लोप भी चाहिए और एक पॉइंट चाहिए। पॉइंट तो चलो हमें गिवन है, दो पॉइंट गिवन है जो इस पे लाइन कर रहे हैं। सही, तो पहले स्लोप फाइंड कर लेते हैं। स्लोप फाइंड करने के लिए ये दोनों पॉइंट्स यूज करेंगे। सही है, तो m इज इक्वल टू y2 - y1 और x2 - x1, मतलब कि हम कोई किसी भी एक पॉइंट को 0.2 कर लें और पॉइंट एक पॉइंट को 0.1 कर लें, तो हमारे पास ये बन जाता है 12.50 - 12 आ जाएगा डिवाइडेड बाय 560 - 700। सही, अब देखें इसमें मैंने इस पॉइंट को 0.2 रखा और इसको 0.1 रखा, इससे फिर ये x2 बन गया और ये y2 बन गया और ये x1 बन गया और ये y1 बन गया, और इसको फिर दोबारा से उसमें पुट कर दो, y2 - y1 और x2 - x1, तो फिर हमारे पास ये इक्वेशन बन जाएगी। और इसको m जो है वो स्लोप आ जाएगी हमारे पास। वो कैसे, इनको सिंप्लीफाई करते हैं, सिंप्लीफाई करने से हमारे पास जो रिजल्ट बनता है 0.50, ठीक है, 12.50 में से 12 निकाल दिया जाए तो 0.50 बच गया डिवाइडेड बाय -140। सही, जो के बराबर आता है -1/280 के। वो कैसे आया कि ये 0.50 हाफ होता है, ठीक है, 1/2 × -140, ठीक है, ये -1/280 आ गया। अच्छा, मतलब कि ये स्लोप हमने फाइंड कर ली। ठीक, अब हम कोई सा भी एक पॉइंट हम यूज करके और पॉइंट स्लोप फॉर्म में पुट करेंगे तो हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी। तो हम कोई सा भी एक पॉइंट ले लेते हैं, तो पॉइंट हम कौन सा लेंगे, पहला पॉइंट, दूसरा पॉइंट जैसे मैंने P2 कहा हुआ है, ठीक है, वो पॉइंट हम ले लेते हैं 12.50, 560, 560, 12.50। ये जो पॉइंट हमारे पास था ये हम पॉइंट ले लेते हैं, ठीक है, तो साथ में स्लोप हमने फाइंड कर लिया। अब हम पॉइंट स्लोप फॉर्म में पुट करते हैं तो हमारे पास इक्वेशन बन जाएगी। तो जो है हम उसको डिनोट कर देते हैं, प्राइस को, प्राइस पर लीटर को, लेट प्राइस पर लीटर, प्राइस पर लीटर इज इक्वल टू पी, ठीक है, उसको पी से डिनोट कर देते हैं, और साथ में नंबर ऑफ लीटर्स जो है, नंबर ऑफ लीटर्स इसको मैं एल से डिनोट कर देता हूँ। ठीक है, एल से लीटर्स और पी से प्राइस, इस तरह से मैंने डिनोट कर दिया। तो फिर पॉइंट जो ये जो बना है, ये पॉइंट ये कैसे बनेगा, ये बनेगा पॉइंट, पहले क्या है, प्राइस है, ठीक है, P1, और दूसरा क्या है, लीटर्स है, नंबर ऑफ, नहीं, पहले नंबर ऑफ लीटर्स हैं, तो ये L1 बनेगा, पहले L1, और ये बनेगा P1 प्राइस। ठीक है, तो इस तरह से अब इक्वेशन लिखना चाहें तो मतलब वेरिएबल्स के नाम खाली चेंज हुए हैं, एक्स की जगह L1 आ गया है और वाई की जगह P1 आ गया है। ठीक है, हम अपनी आसानी के लिए, ताकि हम क्वेश्चन को आसानी से समझ सकें। अच्छा, अब इसकी हम इक्वेशन लिखना चाहें तो क्या बनेगी, स्लोप की जगह m ही आएगा। ठीक है, अंदर जो वेरिएबल्स आएंगी, x - x1 होता था, x की जगह जैसे हमने देखा कि L1 आ चुका है, या x की जगह L आ चुका है। ठीक है, तो x की जगह L आ जाएगा, L - x1 की जगह L1 आ जाएगा। ठीक है, इज इक्वल टू y - y1 होता था, तो y की जगह p है, p हम यूज कर रहे हैं। ठीक है,
मतलब वर्टिकली हमने पी रखा हुआ था ना, हॉरिजॉन्टली एक्स एक्सिस की जगह हमने एल रखा था नंबर ऑफ लीटर्स, और वर्टिकल जो है एक्सिस मतलब वाई एक्सिस की जगह हमने पी रखा था, इसलिए हम ये रखेंगे पी माइनस पी वन। सही। अच्छा ये दो, अब ये इक्वेशन बन गया है, इसमें हम वैल्यूज पुट करेंगे। एम जो हमने स्लोप फॉर्म फाइंड की थी माइनस वन बाय टू एटी। सही। अब इसमें एल माइनस एल वन, एल वन की वैल्यू तो हमें पता है कि ये है, ठीक है 560, वो हम पुट करते हैं साथ में, इज इक्वल टू पी माइनस पी वन। पी वन की भी वैल्यू ये है 12.50, 12.50। सही। अब इसको मजीद सिंप्लीफाई कर लेते हैं थोड़ा सा, वो बन जाएगा एल माइनस 280 इंटू, मतलब कि ये 280 जो है उधर जाके हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो माइनस 280 इंटू पी माइनस 12.50 इज इक्वल टू एल माइनस 560। सही। मतलब कि इसको मैंने इधर ही रहने दिया और माइनस 280 को वहां जाके मल्टीप्लाई कर दिया क्योंकि यहाँ पे डिवाइड हो रहा था। तो ये बन जाएगी इक्वेशन हमारे पास एल इज इक्वल टू 560 को अगर मैं उधर ले जाऊं तो हमारे पास ये इक्वेशन बन जाएगी 560, क्योंकि यहाँ पे माइनस है वहां जाके प्लस हो जाएगा, माइनस 280 इंटू पी माइनस 12.50। सही। अच्छा ये बन गई इक्वेशन जिसमें L एक वेरिएबल है जो कि नंबर ऑफ लीटर्स को प्रेजेंट कर रहा है, और P जो है वो भी एक वेरिएबल है जो कि प्राइस पर लीटर को प्रेजेंट कर रहा है। तो अब हमें क्वेश्चन में जो दिया हुआ था कि द नंबर ऑफ लीटर्स ऑफ मिल्क दैट मिल्कमैन कैन सेल एट रुपीज, प्राइस पर लीटर में दिया हुआ था, ठीक है, मतलब कि अगर प्राइस जो है, इफ प्राइस पर लीटर, प्राइस पर लीटर इज इक्वल टू, इफ प्राइस पर लीटर इज इक्वल टू 12.50 है तो आपने फाइंड क्या करना था, नंबर ऑफ लीटर, नंबर ऑफ लीटर, लीटर आपने फाइंड करने थे, ठीक है, मतलब के इसको हम कह सकते हैं इज इक्वल टू ये प्राइस पर लीटर पी से हमने रिप्रेजेंट किया था पी, और नंबर ऑफ लीटर्स इसको हमने रिप्रेजेंट किया था एल से, तो पी की जगह 12.50 इस इक्वेशन में, इस इक्वेशन में L एक वेरिएबल है और P एक वेरिएबल है, P की वैल्यू हमने गिवन है 12.50 वो हम पुट कर देते हैं तो L हम फाइंड कर सकेंगे, ठीक है, तो इस इक्वेशन पुट करते हैं L इज इक्वल टू 560 माइनस 280 इंटू P की जगह आ जाएगा 12.5 जो कि हमें गिवन है, 12.5 माइनस 12.5, तो ये मैंने वैल्यूज पुट की और अब 12.5 नहीं, ये 12.25 है, सही, क्योंकि हमें जो गिवन वैल्यू है वो है 12.25, अगर प्राइस पर लीटर 12.25 है तो आपने नंबर ऑफ लीटर्स फाइंड करने हैं 12.25, तो यहाँ पर भी पी की जगह जो है 12.25 आ जाएगा, इसको 12.25 कर देते हैं, ये मैंने कर दिया 12.25। अच्छा अब L की वैल्यू हम आराम से फाइंड कर सकते हैं, 560 माइनस 280 इंटू 12.25 माइनस 12.5 क्या आ जाएगा, माइनस 0.25 ये आ गया। अच्छा अब मजीद इसको सिंप्लीफाई करके देखें तो हमारे पास रिजल्ट जो बनता है वो बनेगा L इज इक्वल टू 560 प्लस 70, ठीक है 560 प्लस 70, इन दोनों को मल्टीप्लाई करें तो 70 बनेगा, ठीक। अच्छा 560 प्लस 70 कितने होते हैं, 630 लीटर। L इज इक्वल टू 630 लीटर, मतलब हमारे पास ये रिजल्ट आ गया L इज इक्वल टू 630 लीटर। सही है। तो मतलब अगर हम 12.25 प्राइस रखें पर लीटर की, ठीक है, पर लीटर के हिसाब से 12.25, तो हम इतने लीटर सेल कर सकेंगे मिल्क को, ठीक है। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 16। अच्छा इसी तरह से आप क्वेश्चन नंबर 17 पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 में क्या है, क्वेश्चन नंबर 17 है द पॉपुलेशन ऑफ द पाकिस्तान टू बी
द नियरेस्ट मिलियन वाज 60 मिलियन इन 1961। ठीक है, 1961 में 60 मिलियन थी पॉपुलेशन, सही। तो यहां मैं लिख देता हूँ 1961 में पॉपुलेशन कितनी थी, 60 मिलियन। और बल्कि पिछले क्वेश्चन की तरह हम इसको लिखते हैं कि पॉपुलेशन को पी से हम प्रेजेंट कर देते हैं और जो है ईयर, ईयर को हम टी से रिप्रेजेंट करेंगे क्योंकि वो क्वेश्चन भी उसने कहा हुआ। ठीक है, टी वन से। अच्छा, अब उसने कहा क्या है कि द पॉपुलेशन ऑफ पाकिस्तान टू द नियरेस्ट मिलियन वाज 60 मिलियन इन 1961 एंड 95 मिलियन इन 1981। सही है, मतलब अगर जो 1961 में पॉपुलेशन कितनी है, पॉपुलेशन है हमारे पास 60 मिलियन। ठीक है, पी इन मिलियंस, मिलियंस। आइए यस, अच्छा 60 मिलियन है। अब इस तरह से 1981 में, 1981 में पॉपुलेशन कितनी है, 95 मिलियन। सही। अच्छा, यूजिंग टी एज द नंबर ऑफ इयर्स आफ्टर 1961, मतलब कि इयर्स को हमने टी से रिप्रेजेंट करना है जो कि 1961 के बाद होंगे। फाइंड एन इक्वेशन ऑफ द लाइन दैट गिव्स द पॉपुलेशन इन टर्म्स ऑफ टी, इन टर्म्स ऑफ टी हमारे पास इक्वेशन आनी चाहिए। ठीक है, यूज द इक्वेशन टू फाइंड द पॉपुलेशन इन 1947 एंड 1997। सही। अच्छा, इसी तरह से हम इसको पॉइंट्स बना लेते हैं कि ईयर पहले ले लेते हैं, ठीक है, ईयर और कॉमा पॉपुलेशन, ये एक पॉइंट बन गया पॉपुलेशन, पॉपुलेशन। सही, मतलब कि हर एक ईयर के हिसाब से उसकी पॉपुलेशन है ना, तो हम मर्यादा लेते लिख देते हैं कि इस ईयर पे इतनी पॉपुलेशन है। जैसे कि ईयर को टी से उसने कहा रिप्रेजेंट करना है, तो एक पॉइंट टी वन, पी वन बन जाएगा। ठीक, दूसरा पॉइंट हम टी टू, पी टू बना लेते हैं। सही, तो टी वन की वैल्यू ये पहली वन इसको कह देते हैं, सही, और इसको टू कह देते हैं, तो ये टी वन की वैल्यू है, पी वन की है और ये टी वन की है, तो ये टी टू की और ये पी टू की है। तो इसमें पुट करके पॉइंट्स बना लेते हैं, तो पॉइंट्स हमारे पास क्या बन जाएंगे, 1961 है पहला पॉइंट, 1961 कॉमा 60, पॉपुलेशन पहली 60 है, ठीक है, 1961 से रिलेटेड। तो इसी तरह से 1981 जो हमें दूसरी, दूसरा ईयर दिया हुआ है, उसके साथ, उसके हिसाब से पॉपुलेशन कितनी थी जो हमें गिवन थी, 95 मिलियन। सही। अब ये दो पॉइंट्स बन गए हैं, तो हमने इक्वेशन ऑफ लाइन फाइंड करनी है जो इन दोनों पॉइंट्स को मिलाकर ज्वाइन करके जो बनती है लाइन, तो उसकी हमने इक्वेशन फाइंड करनी है। जब दो पॉइंट्स गिवन हो तो हम स्लोप पहले फाइंड कर सकते हैं आराम से। ठीक है, तो स्लोप सबसे पहले फाइंड करते हैं, जिस तरह हमने पिछले क्वेश्चन में फाइंड की थी कि किसी भी एक पॉइंट को सेकंड पॉइंट कहते हैं, किसी दूसरे पॉइंट को जो है सेकंड पॉइंट कहते हैं, ठीक है, एक को फर्स्ट पॉइंट कहते हैं, तो उनके कोऑर्डिनेट्स को उस तरह से एक्स वन वाई वन जो है वो लेके हम कर सकते हैं। तो वो हम स्लोप फाइंड करते हैं, एम इज इक्वल टू 60 माइनस 95 डिवाइडेड बाय 1961 माइनस 1981। सही। अब इसमें मैंने इसको सेकंड पॉइंट कहा है और इसको फर्स्ट पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है, फिर y2 माइनस y1 और x2 माइनस x1 पुट कर दिया। आप इस तरह भी कर सकते हैं कि इसको सेकंड पॉइंट ले लें और इसको फर्स्ट ले लें, ठीक है, सेम आंसर आएगा। अच्छा, इसकी स्लोप जो आती है हमारे पास वो बनती है m इज इक्वल टू 60 माइनस 95 डिवाइडेड बाय 1961 माइनस 1981, मतलब कि माइनस 35 ऊपर आ जाएगा डिवाइडेड बाय माइनस 20। अच्छा, जो कि माइनस माइनस से कैंसिल हो गया, ठीक है, 35 डिवाइडेड बाय 20 को सिंपलीफाई करके 7/4 हमारे पास स्लोप बनती है। स्लोप इज इक्वल टू 7/4 इस लाइन की जो कि इन दोनों पॉइंट्स को जॉइन करने से बनी। अच्छा, अब स्लोप के अलावा हमें पॉइंट चाहिए होता है, तो पॉइंट तो हमारे पास दो हैं, ठीक है, एक ही पॉइंट है और एक ही पॉइंट है, स्लोप भी आ गई। अब हम इक्वेशन फाइंड कर सकते हैं आराम से पुट करके, सही है, इक्वेशन ऑफ लाइन थ्रू कोई भी एक पॉइंट ले लें इन दोनों में से और स्लोप हम वो यूज करेंगे।
तो वो बनेगा m इनटू x कोऑर्डिनेट जो हमने लिया हुआ है पॉइंट में x कोऑर्डिनेट t लिया हुआ है, ठीक है। t से रिप्रेजेंट करेंगे t माइनस टी वन, क्योंकि यहाँ पे x माइनस एक्स वन होता था। t माइनस टी वन इज इक्वल टू, यहाँ पे y माइनस वाई वन होता था, y कोऑर्डिनेट जो हमने p लिया हुआ है, तो ये बन जाएगा p माइनस टी वन, सही। अच्छा, ये बनेगा स्लोप की ये जो वैल्यू है साइन बाय फोर इंटू टी माइनस टी, एक वेरिएबल है और टी वन की वैल्यू हमें पॉइंट में गिवन है, पॉइंट हमने पहला लिया हुआ है 1961, ठीक है, इज इक्वल टू टी माइनस पी वन जो है पी माइनस 61 जो है, सही। अब इस इक्वेशन को सॉल्व करें तो हमारे पास जो इक्वेशन बनती है पी इज इक्वल टू 240 माइनस 13727 डिवाइडेड बाय 4 प्लस 7/40। ये इक्वेशन बन गई जिसमें पी और टी दो वेरिएबल्स हैं, सही। अच्छा, इनको मजीद सॉल्व कर लेते हैं, तो पी इज इक्वल टू 13487 डिवाइडेड बाय 4 प्लस 7/40। अच्छा, अब देखें, ये हमने मजीद सिंपलीफाई किया इस इक्वेशन को। अब हमें दो पार्ट्स इस क्वेश्चन में दिए हुए थे, हमें कहा गया था कि जब टी इज इक्वल टू 1947, मतलब कि ईयर 1947 हो, तो आपने पॉपुलेशन फाइंड करनी है। तो हमारे पास यहाँ पर ईयर जो है टी जो है ईयर को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, ईयर। तो ईयर जब हमें दिया हुआ है, टी इज इक्वल टू जब है, ए पार्ट है, टी इज इक्वल टू 1947 है, तो पॉपुलेशन पी हमने फाइंड कर लेनी है। तो दो वेरिएबल्स हैं, एक की वैल्यू दे दी है तो एक वैल्यू आ जाएगी, वो हम फाइंड कर लेते हैं। पी इज इक्वल टू, इस इक्वेशन में मैं पुट कर रहा हूँ, ठीक है, पी इज इक्वल टू 13487 डिवाइडेड बाय 4 प्लस 7/4 इंटू 1947, सही। तो ये पॉपुलेशन जो बनेगी तकरीबन 35.5 मिलियन में बनेगी, सही। इसको सॉल्व करें तो पी की वैल्यू ये बनती है। तो इसी तरह से सेकंड पार्ट है, जब हमें कहा गया है कि टी अगर ईयर यानी कि 1997 हो, तो आपने पी की वैल्यू फाइंड करनी है, तो उसी क्वेश्चन में हम पुट करेंगे पी इज इक्वल टू माइनस 13487, इसके साथ ही माइनस था, 7/4 प्लस 7/4 इंटू टी है, टी की जगह 1997 आ जाएगा। तो इसको सॉल्व करेंगे तो इसकी वैल्यू तकरीबन बनेगी, इसको सॉल्व करते हैं, माइनस 13487, मतलब एलसीएम लेके मैं कह रहा हूँ, ठीक है, प्लस ये मल्टीप्लाई बाई ये 1997 मल्टीप्लाई बाई 7 क्या बनता है, 13979, 13979, सही। अच्छा, अब इन दोनों को न्यूमरेटर को आपस में सम करें तो क्या वैल्यू बनती है, ये दोनों आपस में सब्ट्रैक्ट होंगे, ठीक है, क्योंकि डिफरेंट साइंस हैं, तो पीछे हमारे पास बचेगा 492 डिवाइडेड बाय 4, सही, जिसकी वैल्यू बनती है इसको डिवाइड करने से 123 मिलियन। ये हमने फाइंड करना था, ठीक है। पहले हमें दो पॉइंट्स की मतलब पिछले क्वेश्चन में भी और इस क्वेश्चन में भी हमने दो पॉइंट्स बनाए पहले, ठीक है, हर एक से रिलेटेड जो हमें इंफॉर्मेशन थी उसे पॉइंट्स बन गए। और उसके बाद हमें कहा हुआ था कि ये एक स्ट्रेट लाइन बनती है, इनको ज्वाइन करने से उसकी स्लोप फाइंड की, और स्लोप फाइंड करने के बाद पॉइंट्स तो हमने पहले से बनाए हुए थे, ठीक है, तो इक्वेशन हमने बना पॉइंट्स लो फॉर्म में पुट किया, तो इक्वेशन बन गई। और इक्वेशन बन गई उसमें से अब दो वेरिएबल्स बनते हैं, ठीक है, किसी एक वेरिएबल की वैल्यू गिवन है, दूसरा वेरिएबल हम फाइंड कर लेते हैं। तो इस तरह से हमारा ये क्वेश्चन यहाँ पर खत्म होता है, क्वेश्चन नंबर 17।